अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल इल्मी घर में आपको खुश आमदीद। कुरान पाक में इरशाद है, उन सब ने कहा, ऐ अल्लाह तेरी ज़ात पाक है, हमें तो सिर्फ़ इतना ही इल्म है जितना तूने हमें सिखाया। पूरे इल्म व हिकमत वाला तो तू ही है। बेशक अल्लाह पाक की ज़ात पूरी जानकारी रखती है, इल्म व हिकमत वाली है। हमारे पास सिर्फ उतना ही इल्म है जितना अल्लाह पाक ने हमें सिखा रखा है। आज के लेसन में हम पहले दाल की फैमिली को रीड करते हैं। दाल दाल खाली होता है। दाल द दूध दवात दूध दरख्त दस्ताने। दाल दस्ताने दूध दवात दरख्त। डाल को गर्मी लगती है तो अपने सर पे हैट पहन लेता है, तो वो बन जाता है डाल डब्बा रोटी ड्रम डोल डिब्बा डिब्बा डोल ड्रम डब्बा रोटी। जाल के सर पे एक नुक्ता, जाल बोले जर्रे जर्रे ज़खीरा ज़खीरा। रे खाली रे बोले रा रिक्शा रबड़ रेलगाड़ी रस्सी। अड़े के सर पे हैट, रे के सर पे हैट आ जाए तो वो बन जाता है अड़ा बोले अड़ा से वर्ड शुरू नहीं होता। ये अमूमन या तो बीच में आता है और या लास्ट पे आता है। अड़ा गाड़ी अड़ा पहाड़ अड़ा गाड़ी अड़ा गाड़ी अड़ा पहाड़। जे के सर पे एक नुक्ता, जे बोले जेवर जेवर ज़राफ़ा ज़ीब्रा। रे के सर पे 3 नुक्ते आ जाएं तो वो बन जाता है या टेलीविज़न या लबारी या टेलीविज़न। या बोले या टेलीविज़न या लबारी। सीन बोले सा सूरज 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 सब्जी सब्जी सेब। शीन बोले शा शुतुरमुर्ग शा शिमला मिर्च शा शेर। ये तो था आज का हमारा लेसन, जिसमें हमने दाल से शीन तक की आवाज़ें सीखी हैं। उम्मीद करती हूँ आपको ये लेसन पसंद आया होगा। अगर आपको ये लेसन पसंद है तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक कि अपना और अपने घर वालों का ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।